दुनिया का सबसे खूबसूरत और अजीब पक्षी जिसे देखकर लोग हैरान रह जाते हैं। इसका नाम है बर्ड ऑफ पैराडाइज। लेकिन इसकी असली ताकत इसकी खूबसूरती नहीं बल्कि इसका डांस है। जी हाँ, ये पक्षी मादा को पटाने के लिए ऐसा जबरदस्त डांस करता है कि पूरा जंगल उसका शो देखने लगता है। और सबसे चौंकाने वाली बात, इसके लंबे लंबे लाल पंख सिर्फ दिखावे के लिए नहीं बल्कि ये अपने डांस को और भी आकर्षक बनाने के लिए इन्हें हिलाता है। कुछ प्रजातियां तो ऐसे आवाजें निकालती हैं जैसे कोई मशीन या अलार्म बज रहा हो। यही कारण है कि इसे दुनिया का सबसे अनोखा और रहस्यमयी पक्षी माना जाता है। अगर तुमने ऐसा पक्षी पहले कभी नहीं देखा तो अभी लाइक करो और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए फॉलो जरूर करो।